अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर ऑफिस से होंगे। आप देख रहे हैं अरहम खलील यूट्यूब चैनल। मेरा नाम खलील अहमद है। तो दोस्तों, आज की छोटी सी वीडियो है। इसमें इंशाल्लाह एक दो चीज़ें बताऊंगा जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होंगी। अक्सर दोस्त ये कहते हैं कि जब हमारा पंखा चल रहा था तो बिल्कुल सीधा चल रहा था, बंद किया तो दोबारा वो जनाब अली उल्टा चलने लग गया, हवा उसकी नहीं आ रही। तो इस वजह से वो दोस्त बहुत परेशान हो जाते हैं। तो इस वजह से आपने परेशान नहीं होना, ये छोटा सा एक मसला होता है, इतनी लंबी चौड़ी टेंशन नहीं होती। तो इस वीडियो में यही बताऊंगा कि ये मसला क्या होता है, किस वजह से होता है और इस मसले को आप किस तरह हल कर सकते हैं, और वो भी आप अपने घर में ही। किसी को बुलवाने की ज़रूरत नहीं, बिल्कुल आप खुद कर लेंगे। पंखा उतारने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिंपल आपने ये जो इसके ऊपर कैप लगी होती है ये वाली, इस तरह आपने इसको ऊपर उठा के ये मसला आपने हल कर लेना है। ठीक है, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पूरी समझ आ जाएगी इस बात की। तो जी दोस्तों, चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ बगैर टाइम ज़ाया किए कि इसमें क्या प्रॉब्लम होती है। दोस्तों, सबसे पहले ये इसकी कोली या इसका कवर तो आपने उतार लिया हुआ होगा इस तरह तरीके से। तो ये जो पॉक पेन है इसके अंदर ये एक कैपेसिटर के लिए स्क्रू लगा होता है या पेच लगा होता है, ये आपने खोल के इसको बाहर निकाल लेना है। ठीक है, तो फिर मैं बताता हूँ क्या वजह होती है इसकी। ठीक है, तो इंशाल्लाह ये आप अपना मसला खुद ही हल कर सकते हैं। तो जी दोस्तों, इसमें जो मसला मसाइल आते हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ कैपेसिटर का मसला होता है, ना कि इसकी वाइंडिंग का मसला होता है। चलते चलते कैपेसिटर की एक तो लाइफ हो जाती है या टाइम गुजर जाता है, तो कैपेसिटर अंदर से शॉर्ट हो जाता है। ठीक है, तो बाज़ दफ़ा तो कैपेसिटर फूल जाता है, मतलब इसका फट जाता है कहीं किसी जगह से, तो वो तो वाज़ेह नज़र आता है। तो बाज़ दफ़ा ये होता है कि फटता भी नहीं और मतलब अंदर से शार्टेज हो जाता है। शार्टेज होने की वजह से ये जनाब अली फिर वाइंडिंग को, मतलब पंखे को उल्टी रोटेशन में या एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन में चलाना शुरू कर देता है। तो आपने सिर्फ करना ये है कि एक आपने नया कैपेसिटर ले लेना है इस तरह का, या जो भी आपके पास मतलब आपके इलाके से मिलता हो, वो आपने लगा के सिंपल कैपेसिटर चेंज कर देना है। तो इसमें सिंपल आपने ये दो तारें खोल देनी है। जैसे जैसे कैपेसिटर की तारें लगी होगी वैसे वैसे आपने कैपेसिटर की दोनों तारें उतार के तो नया कैपेसिटर आपने लगा देना है। तो जैसे ही आप कैपेसिटर अपना चेंज करेंगे तो पंखा इंशाल्लाह आपका सही हो जाएगा और सीधी रोटेशन में चलना शुरू हो जाएगा। तो ये छोटी सी वीडियो थी, इसमें यही बताना था कि जनाब अली बाज़ दोस्तों के पंखे चलते चलते उल्टे हो जाते हैं, तो काफ़ी परेशान हो जाते हैं। बाज़ दोस्तों उतार के जनाब अली दुकान पे ले जाते हैं कि आया कि जी हमारा पंखा ख़राब हो गया है। तो इस सारी परेशानियों से छुटकारे के लिए अब ये वीडियो देख के अपना ये मसला हल कर सकते हैं। सिंपल ये कैपेसिटर का फॉल्ट होता है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं होता। तो इस तरह की छोटी छोटी वीडियो देख के आप अपने छोटे छोटे मसले हल कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों को वीडियो अच्छी लगी होगी। जिन दोस्तों को अच्छी लगी है तो वो लाइक शेयर ज़रूर किया करें, और जो दोस्त चैनल पर नए होते हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें। इसके साथ बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।